Hello students, myself Srishti and I am here to teach you financial services. Hope you all are doing well and good, and please be at home and stay safe. So now let's start with our topic. First of all, we are going to see that what we are going to cover in the unit 1 of financial services. So let's see that. We are going to see about the concept of merchant banking in India, that when it was started, what is the meaning of it, why it was started and all. After that, we are going to see about the lead manager and its functions, about venture capital, meaning its concept, characteristics, process and the problems faced by the venture capitalists in India. And last but not the least, the growth of the venture capital services in India. So I have divided the syllabus into lectures. So let's see a schedule of the lectures, that in which lecture we are going to cover which topic. In the first lecture, we are going to see about the merchant banking in India, like its history, its meaning and all. In the second lecture, we are going to see about the lead managers, about the venture capital, its concept, meaning and its characteristics. In lecture 3, we are going to see about the process of venture capital financing, that what is the process, how can we obtain the venture capital finance. In lecture 4, we are going to see the issues faced by the venture capitalist in India and the growth of venture capital in India. Issues faced in the sense he as he counts you problem. का इंडिया में ग्रोथ कैसे, कब और कहां हुआ. सो लेट्स स्टार्ट नाउ. वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद लेक्चर 1, इन विच वी आर गोइंग टू सी द कॉन्सेप्ट ऑफ मर्केंट बैंकिंग. सो आवर फर्स्ट टॉपिक इज मर्केंट बैंकिंग एंड वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट ऑफ मर्केंट बैंकिंग इन इंडिया. लेट्स सी. मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज स्ट्रेंथन द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ अ कंट्री एज दे एक्ट एज अ सोर्सेज ऑफ फंड्स एंड इंफॉर्मेशन फॉर द कॉरपोरेशंस कंसीडरिंग द वे द इंडियन इकोनॉमी इज ग्रोइंग. The role of merchant banking services in India is indispensable. These financial institutes also act as a corporate advisory bodies to help corporations rightly get involved in various financial activities. Merchant banks serve as a dual role within the financial sector. Through the deposits or sales of the securities, they obtain the funds for lending to their clients, forbids lending by them, a function similar to the most institutions. Merchant banking services strengthen the economic development of the country as they act as a source of funds and information for the corporations. ठीक है. मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज जो हैं ये कंट्री की इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बहुत ज़्यादा जो है स्ट्रेंथन करती हैं. ठीक है. क्योंकि ये एज अ सोर्स ऑफ फंड एंड इंफॉर्मेशन वर्क करती हैं किन के लिए, कॉरपोरेशन स्केल के लिए. फर्दर वी आर गोइंग टू सी द मीनिंग ऑल्सो ऑफ मर्केंट बैंकिंग. ठीक है. कंसिडरिंग द वे द इंडियन इकोनॉमी इज ग्रोइंग, द रोल ऑफ मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज इन इंडिया इज इंडिस्पेंसिबल. जैसे कि इंडियन इकोनॉमी हमारी ग्रो कर रही है, ठीक है, वैसे वैसे मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज का रोल जो है वो इंडिस्पेंसिबल हो जा रहा है. मीन्स ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और हैं, या जो कंपनीज हैं या जो फर्म्स जो हैं इनका काम क्या है. लेट अस सी दैट. दीज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स ऑल्सो एक्ट एज कॉरपोरेट एडवाइजरी बॉडीज टू हेल्प द कॉरपोरेशंस राइटली गेट इन्वॉल्व इन वेरियस फाइनेंशियल एक्टिविटीज. मर्केंट बैंक सर्व एज अ डुअल रोल विद इन द फाइनेंशियल सेक्टर. ठीक है. अब इनका काम क्या है एग्जैक्टली, ये एज अ कॉरपोरेट एडवाइजरी बॉडीज काम करती है. अब बहुत सी कंपनी हैं जो नई नई आई हैं, जो फर्स्ट टाइम मार्केट में अपना आईपीओ लेके आ रही हैं. मान लीजिए, व्हाट डू यू मीन बाय आईपीओ? आईपीओ मींस इनिशियल पब्लिक ऑफर. जब कोई भी कंपनी फर्स्ट टाइम मार्केट में अपने स्टॉक या सिक्योरिटीज लेके आती है तो वी कॉल इट आईपीओ, मींस इनिशियल पब्लिक ऑफर, मींस इनिशियल स्टेज में. आफ्टर द आईपीओ, इसके बाद वो जितने बार भी मार्केट में स्टॉक, सिक्योरिटीज, डिबेंचर, बॉन्ड्स लाएंगी वो कहलाएंगे एफपीओ. एफपीओ मींस फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर. बहुत से लोग इसको फर्दर पब्लिक ऑफर भी बोलते हैं, बट द करेक्ट प्रोनंसिएशन फॉर इट इज़ फॉलो ऑन
पब्लिक ऑफर मीन्स फर्स्ट टाइम के बाद जब भी कोई भी कंपनी सिक्योरिटीज़ मार्केट में ला रही है या कुछ भी, तो उसको हम FPO कहेंगे, और जब फर्स्ट टाइम जब नई कंपनी कोई लाती है मार्केट में सिक्योरिटीज़, उसको हम IPO कहेंगे। IPO मीन्स इनिशियल पब्लिक ऑफर। अब कंपनी मार्केट में नहीं है, ठीक है, अब उसे भी किसी की एडवाइस की नीड है, किसी की एक्सपर्टाइज की नीड है, तो इसीलिए मर्केंट बैंकिंग कंपनीज भी होती हैं जो कि किसी भी कंपनी को अपने IPO पर या जितने भी उनकी फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ हैं उन पे एडवाइस देती हैं एक फ़ीस के एक्सचेंज में। आप मर्केंट बैंकिंग कंपनी को फ़ीस देंगे और आपकी मर्केंट बैंकिंग कंपनी आपकी कंपनी को जो है एडवाइस देगी। द सेंस कि ये क्या कहते हैं, स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टिंग हुआ, जितने भी कागजात हैं जो भी इम्पोर्टेंट है वो सब मर्केंट बैंकिंग कंपनी करवाएगी, ठीक है। तो जितने भी काइंड ऑफ फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ है, अगर आप कहीं पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कोई भी कंपनी किसी भी स्टॉक पर एंड ऑल, तो उसमें भी एडवाइजरी देगी, ठीक है। मर्केंट बैंक सर्व एज अ डुअल रोल विद इन दी फाइनेंशियल सेक्टर। अब मर्केंट बैंक्स का डुअल रोल है फाइनेंशियल सेक्टर में, लेट अस सी हाउ। थ्रू द डिपॉजिट और सेल ऑफ सिक्योरिटीज दे ऑब्टेन द फंड्स फॉर लेंडिंग टू देयर क्लाइंट्स, अ फंक्शन सिमिलर टू मोस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूशंस, एंड देयर अदर रोल इज टू एक्ट एज द एजेंट्स इन रिटर्न फॉर अ फी, ठीक है। अब डुअल रोल है, अब ऐसा नहीं कि मर्केंट बैंकिंग कंपनी किसी इंस्टीट्यूशन ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी को ही अपनी सर्विसेज देती हैं, ये इंडिविजुअल्स को भी देती हैं। अब मान लीजिए आप एक इंडिविजुअल हो, ठीक है, आप जो है ये क्या कहते हैं, आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है बहुत से, ठीक है, तो आपका एक पोर्टफोलियो है। पोर्टफोलियो जैसा कि हमने क्या कहा था लास्ट क्लासेस में भी, कि जैसे कि मान लीजिए किसी पर्सन ने कुछ इन्वेस्टमेंट जो है शेयर मार्केट में किया हुआ है, कुछ बॉन्ड्स में किया हुआ है, कुछ जो है ये क्या कहते हैं फाइनेंस कंपनी में किया हुआ है, कुछ रिटायरमेंट प्लान्स में किया हुआ है, कुछ SIP में किया है, कुछ आपका म्यूचुअल फंड में किया है, कुछ रियल एस्टेट में किया है, कुछ गोल्ड में किया है, कुछ बैंक्स में RDFD की स्कीम्स में किया हुआ है, ठीक है, बहुत से इन्वेस्टमेंट किए हैं। अब जाहिर सी बात है दैट इंडिविजुअल मस्ट बी क्वाइट बिजी इन अर्निंग द फंड्स ऑफ मनी, ठीक है, उसके पास उसका ऑफिस है या तो उसका बिजनेस है जिससे वो पैसा कमा रहा है, तो ही और शी नीड्स समवन टू मैनेज दैट इन्वेस्टमेंट। ऐसा तो नहीं है कि आपने एक बार इन्वेस्टमेंट किया उसके बाद आप भूल गए शेयर मार्केट में तो शेयर को बेचना है, कब शेयर को रखना है, कब क्या करना है, ठीक है, तो इसीलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कि आप ध्यान दें उस चीज़ पर, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या गया है कि मर्केंट बैंकिंग कंपनीज उस इंडिविजुअल को जो है सर्विसेज देंगी, किस चीज़ की, उसका पोर्टफोलियो मैनेज करने की। तो ये टोटल इन्वेस्टमेंट जो एक इंडिविजुअल ने किया हुआ है इसको हम उसका पोर्टफोलियो कहेंगे, और मर्केंट बैंकिंग कंपनीज जो है क्लाइंट्स के पोर्टफोलियो को टोटली मैनेज करती है। मीन्स इस पोर्टफोलियो से रिलेटेड जो भी काम है, जो भी कंप्लाइंसेस है, मैनेजमेंट है, देख रहे हैं सब मर्केंट बैंकिंग कंपनीज ही करती हैं, ठीक है। यही जो है सिक्योरिटी सेल करवाती हैं, फिर परचेज करवाती हैं, ठीक है, और ये एज एन एजेंट भी काम करती हैं फॉर अ फीस, ठीक है। सेबी एनवी से इज अ मैंडेटरी रोल फॉर द मर्केंट बैंक्स इन एक्सरसाइजिंग ड्यू डिलीजेंस अपार्ट फ्रॉम द इशू मैनेजमेंट इन बायबैक्स एंड द पब्लिक ऑफर इन टेक ओवर बिड्स, ठीक है। सेबी सिक्योरिटीज एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया, जो कि हमारे जो है कैपिटल मार्केट को, मनी मार्केट को, इन सबको मॉनिटर करती है, उन्होंने ऐसा कहा है कि मर्केंट बैंकर्स का अगर रोल सिर्फ जो है इशू मैनेजमेंट तक ही नहीं है, मीन शेयर को इशू करवाने तक उनके परचेज या सेल तक ही नहीं है, ठीक है, उनका काम और भी कहाँ का है, बायबैक, जब कोई शेयर का बायबैक होता है या टेक ओवर हुआ करता है, तो जो भी कंप्लाइंसेस होते हैं, जो भी रूल्स होते हैं ऑल, ये सब भी मर्केंट बैंकिंग कंपनीज ही मैनेज करती हैं, ठीक है। टेक ओवर इन द सेंस जब आप किसी और कंपनी में मोर देन 51% शेयर्स है, वोटिंग राइट्स आप जो है अक्वायर करते हो,
हो सकता है, क्या क्या क्लॉजेज होंगे इससे रिलेटेड, जो भी एडवाइजेज है ये सब भी मर्केंट बैंकिंग कंपनीज जो जो है वो प्रोवाइड करती हैं। ठीक है, देयर अंडरराइटिंग एंड कॉरपोरेट फिनेंशियल सर्विसेज आर ऑल फीस रैदर दैन फंड बेस्ड एंड देयर सिग्निफिकेंस इज नॉट रिफ्लेक्टेड इन द टोटल असेट्स ऑफ द इंडस्ट्री। SEBI has been pressing for merchant banks to be primarily fee-based institutions. Their underwriting, merchant banking companies as an underwriters भी काम करती हैं। आप जानते हो underwriters का मतलब क्या हुआ करता है कि जैसे कि मान लीजिए कंपनी मार्केट में IPO या FPO कुछ भी लाई है तो कंपनी श्योर कि इनका 70% ये सेल हो जाएगा, बट दे आर नॉट श्योर अबाउट द रेस्ट ऑफ 30% कि इन 30% शेयर्स का या स्टॉक्स का क्या होगा इन केस इनका सेल नहीं हुआ। तो व्हाट दे कैन डू इज कि वो कोई अंडरराइटर अपॉइंट कर सकती है जो कि उनका शेयर परचेज कर ले। अब अंडरराइटर कौन हुआ करता है, वो पर्सन जो एक फ़ी के बदले आपके जो नॉन सब्सक्राइब शेयर्स हैं, मींस जो सब्सक्राइब नहीं हुए हैं, मींस जो जो सेल नहीं हो पाए हैं मार्केट में, जो बिक नहीं पाए हैं, उन शेयर्स को अंडरराइटर खुद खरीदता है। अब चाहे वो खुद रखे या तो वो किसी को बिकवा दे, बट उन शेयर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो जो है वो अंडरराइटर की है। ठीक है, तो कंपनी जो है ऐसा अपॉइंट करती है एक अंडरराइटर जिससे कि उनका लॉस ना हो। ठीक है, तो मर्केंट बैंकिंग कंपनीज एज एन अंडरराइटर भी काम करती हैं। ठीक है, सभी ने हमेशा इस चीज़ पे एम्फसाइज किया है कि मर्केंट बैंक्स जो हैं ये फी बेस्ड इंस्टीट्यूशंस ही हो। ठीक है, नेक्स्ट इज अकॉर्डिंग टू द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इन इंडिया or in advising the corporations on the issue management. To learn more about the merchant banking setup in India, you should go through the following discussion. अब जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है इंडिया की, उसने भी जो है मर्केंट बैंकर को डिफाइन किया है खुद के टर्म्स में। अब मर्केंट बैंकर इज अ पर्सन और बॉडी, मर्केंट बैंकर कोई एक पर्सन या बॉडी है जो किस काम में एंगेज्ड है, सेलिंग में, बाइंग में, सब्सक्राइबिंग में, किस चीज़ की, सिक्योरिटीज़ की। ठीक है, और इन एडवाइजिंग द कॉरपोरेशंस ऑन द इशू मैनेजमेंट, या तो जो कॉरपोरेशंस हैं, जो कंपनीज हैं, उनको एडवाइज़ करना किस चीज़ में, इशू में, इशू किस चीज़ के, स्टॉक्स के, सिक्योरिटीज़ के, डिबेंचर्स के, बॉन्ड्स के, एंड ऑल में, इस चीज़ में, इशू में उनको एडवाइज़ करना। ठीक है, तो अगर मर्केंट बैंकिंग को लेके वी नीड टू लर्न मोर, देन वी शुड go through the following discussion, the history of merchant banking in India. Today we are going to see about the history of merchant banking in India. Let's see ki India mein merchant banking ki shuruaat kahan se aur kaise hui. The formal beginning of the merchant banking services in India began in 1967 when the Reserve Bank of India provided license to the Grindlays Bank. इंडिया में जो है फॉर्मल बिगनिंग मींस ढंग से जो मर्केंट बैंकिंग सर्विस स्टार्ट हुआ था वो 1967 में हुआ था जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लाइसेंस दिया था किसे, ग्रिंडलेस बैंक को। ठीक है, द ग्रिंडलेस बैंक वॉज एंगेज इन कैपिटल इशू मैनेजमेंट एंड इट प्रोवाइडेड डाइवर्स फंड फाइनेंशियल सर्विसेज टू द इमर्जिंग सेक्शन ऑफ द एंटरप्रेन्योर्स। ग्रिंडलेस बैंक किस काम में इन्वॉल्व, वो जो इशू लाया करती थी उनका पूरा इशू ग्रिंडलेस बैंक जो है वो मैनेज करती थी। ठीक है, और भी कई टाइप के डाइवर्स फंड फाइनेंशियल सर्विसेज दिया करती थी, जैसे इंटरप्रेन्योर्स को एंड ऑल उनको फंड अरेंज करवाना और उनके प्रोजेक्ट को ज़्यादा फीजिबल बनाना एंड ऑल, ये सब में। ठीक है, उसके बाद सिटी बैंक स्टार्टेड द मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज इन 1970। उसके बाद 1970 में जो सिटी बैंक है इनको भी मर्केंट बैंकिंग का कॉन्सेप्ट बहुत ही अट्रैक्टिव फील हुआ, सो दे स्टार्टेड द सेम इन 1970। आफ्टर दैट इट वाज फॉलोड बाय द स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इन 1972 में SBI ने भी ये सर्विस स्टार्ट की एज द मर्केंट बैंक। After few years, the National Merchant Bank started collaborating with their counterparts in different countries to start their merchant banking divisions abroad.
ठीक है। फिर कुछ टाइम बाद जो है कोलैबोरेशन स्टार्ट हुआ मर्केंट बैंकिंग कंपनीज़ का, जैसे कि मान लीजिए कोई अगर विदेश में कोई मर्केंट बैंकिंग कंपनी और यहाँ पे कोई बैंक है इंडिया में, तो इनका कोलैबोरेशन हुआ, अब वो विदेशी मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज जो है यहाँ भी मिलेंगी, ठीक है। आफ्टर दैट देयर वर मेनी बैंक्स विच सेट अप द मर्केंट बैंक डिवीजन सच एज ICICI, बैंक ऑफ इंडिया, बैंक ऑफ बड़ौदा, कैनरा बैंक, पंजाब नेशनल बैंक, यूको बैंक, ठीक है। इसके बाद फिर कई ऐसी बैंक्स हैं जिन्होंने मर्केंट बैंकिंग डिवीजन स्टार्ट किया, मीन्स मर्केंट बैंकिंग सेटअप स्टार्ट किया अपना, ICICI जैसे, बैंक ऑफ इंडिया, बैंक ऑफ बड़ौदा, कैनरा बैंक, पंजाब नेशनल बैंक, या मर्केंट बैंकर्स भी स्टार्ट किया। द मर्केंट बैंक गॉट मोर इम्पोर्टेंस इन द ईयर 1983 व्हेन देयर वाज अ ह्यूज बूम इन द प्राइमरी मार्केट वेयर द कंपनीज वर गोइंग फॉर न्यू इशू। मर्केंट बैंकिंग एक्टिविटीज आर ऑर्गेनाइज्ड एंड अंडरटेकन इन सेवरल फॉर्म्स। सब अब एकदम जो अच्छे वे से, एकदम ढंग से जो है मर्केंट बैंक जब इम्पोर्टेंस पाया वो था कौन से ईयर में, 1983 में, ठीक है, जब बहुत ह्यूज बूम था कहाँ पर, प्राइमरी मार्केट में, ठीक है। हर कंपनी जो है नया IPO ला रही थी, ठीक है। तो मर्केंट बैंकिंग एक्ट एक्टिविटीज़ आर ऑर्गेनाइज्ड एंड अंडरटेकिंग सेवरल फॉर्म्स। जैसा कि हमने कहा था कि एक मर्केंट बैंकर एडवाइज़र भी काम कर सकता है, एज एन एजेंट भी काम कर सकता है, उसके कई से रोल्स हैं, वो कई कई मेथड्स में काम कर सकता है। कमर्शियल बैंक्स एंड द फॉरेन डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैव ऑर्गेनाइज्ड देम थ्रू फॉर्मेशन डिविजन्स। नेशनलाइज्ड बैंक्स हैव फॉर्म्ड सब्सिडरी कंपनी, शेयर ब्रोकर्स एंड कंसल्टेंसीज कॉन्स्टिट्यूटेड देमसेल्व्स इनटू पब्लिक लिमिटेड कंपनीज और रजिस्टर्ड देमसेल्व्स एज प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज, ठीक है। कमर्शियल बैंक्स और फॉरेन डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन हैव ऑर्गेनाइज्ड देम थ्रू फॉर्मेशन डिविजन्स। कई डिविजन स्टार्ट किए गए हैं मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज के या कंपनीज के, ठीक है। कई सब्सिडरी कंपनीज तैयार हुई हैं, शेयर ब्रोकर्स हुए हैं, कंसल्टेंसीज हुए हैं, या तो ये एज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनीज काम कर रहे हैं या तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के हिसाब से अपना मर्केंट बैंकिंग का सर्विस ये चला रहे हैं। सब मर्केंट बैंकिंग कंपनीज हैव एंटर्ड इनटू कोलैबोरेशन विद द मर्केंट कि जैसा कि मैंने अभी कहा था कि कई मर्केंट बैंकिंग कंपनीज़ जो है ये कोलैबोरेशन में आई हैं फॉरेन कंट्रीज़ के मर्केंट बैंक से, जिससे कि मर्केंट बैंकिंग सर्विस का इनका बिजनेस जो है वो बढ़ सके। सो विद दिस वी कम टू एन एंड टू दिस लेक्चर ऑफ मर्केंट बैंकिंग। सो लेट्स डिस्कस वंस अगेन कि मर्केंट बैंकिंग क्या हुआ करता है। मर्केंट बैंकिंग कंपनीज़ या सर्विसेज वो होती हैं जो किसी भी इंडिविजुअल को उसका पोर्टफोलियो मैनेज करने में, या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, इंस्टीट्यूशन या कंपनी को उसका इशू मैनेज करने में, या फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में असिस्टेंस देती है, उनको हेल्प करती है, ठीक है। सो सम वन लाइनर क्वेश्चंस आर आल्सो गिवन रिलेटेड टू दिस टॉपिक, तो लेट्स गो थ्रू इट वंस। फर्स्ट वन इज़ द मर्केंट बैंकिंग गॉट मोर इम्पोर्टेंस इन द ईयर, मतलब मर्केंट बैंक को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस किस ईयर में प्राप्त हुई थी। जैसा कि कहा है मैंने कि 1983 में जो है जब बूम पीरियड था, जब प्राइमरी मार्केट में बहुत ज़्यादा बूम था, मैक्सिमम कंपनीज IPO या FPO लेके आ रही थी, उस टाइम पे मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिली थी। उसके बाद द फॉर्मल बिगनिंग ऑफ द मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज इन इंडिया बिगैन इन 1967 व्हेन द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया प्रोवाइडेड लाइसेंस टू द ग्रिंडलेज बैंक। सबसे फर्स्ट टाइम मर्केंट बैंकिंग कब स्टार्ट हुई थी इंडिया में, 1967 में, जब रिजर्व बैंक ने लाइसेंस दिया था किसे, ग्रिंडलेज बैंक को। जैसा कि डिस्कस हुआ था ग्रिंडलेज बैंक का काम क्या क्या है, कि क्या था, मींस ये जो है कैपिटल इशू मैनेजमेंट देखते थे, प्लस और भी फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करते थे कॉरपोरेशंस को।
that merchant banking services strengthen the economic development of a country as they act as a source of funds and information for the corporation. जाहिर सी बात है, अब किसी भी corporation के पास fund कम है, वो अपना काम स्टार्ट नहीं कर पा रही है, तो मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज या मर्केंट बैंकर्स उनको हेल्प करते हैं कि वो फ़ंड रेस कर पाए. एक बार फ़ंड रेस कर लेगी कॉरपोरेशन तो वो खुद का काम स्टार्ट कर पाएगी, काम स्टार्ट कर पाएगी तो प्रॉफिट होगा, और अगर प्रॉफिट होगा तो इकॉनमी ग्रो करेगी, डेवलप कर करेगी. तो क्या हुआ करता है कि मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बहुत स्ट्रेंथन करते हैं या तो उसमें हेल्प करते हैं. सिटी बैंक स्टार्टेड द मर्केंट बैंकिंग सर्विसेज इन 1970. जैसा कि मैंने कहा था कि 1967 में जब फर्स्ट टाइम ग्रीनलेस बैंक को जो है लाइसेंस दिया गया था मर्केंट बैंकिंग का, उसके बाद ठीक 1970 में सिटी बैंक ने एज अ मर्केंट बैंकिंग काम करना स्टार्ट किया. उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया फॉलोड द सेम इन 1972. ठीक है, 1972 में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने मर्केंट सर्विसेज स्टार्ट की थी अपनी. अब यहाँ पे क्या है, डैश एनवी सेक्स अ मैंडेटरी रोल फॉर द मर्केंट बैंक्स इन एक्सरसाइजिंग ड्यू डिलिजेंस अपार्ट फ्रॉम द इशू मैनेजमेंट इन बायबैक्स एंड द पब्लिक ऑफर इन द टेक ओवर बिड्स. क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि ऐसी कौन सी इंस्टीट्यूशन है जो कि मर्केंट बैंकर्स को ये तो कहती ही है कि आप जो है इशू मैनेजमेंट में ड्यू डिलीजेंस रखिए, मीन्स आप हर चीज़ की केयर लीजिए सिक्योरिटीज़ के इशू के टाइम पे, आईपीओ के टाइम पे, एफपीओ पे टाइम पे, साथ साथ जब भी कोई शेयर्स का बाईबैक हो या कोई टेक एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया. ठीक है, so with this we come to an end to this lecture. In the next class we are going to start the new lecture. So till that time, take care, have a nice day, and thank you.